अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं दुआ बर्ड 007। मैं हूं इरफान अहमद। उम्मीद करता हूं आप और आपके बर्ड्स खैर खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे, ठीक ठाक होंगे। यार जैसा कि अभी मार्केट की मौजूदा सूरत हाल चल रही है, हर बंदा सिर्फ जावा के पीछे भाग रहा है। और मैंने वीडियो भी बनाई थी, जाल रेट भी अपडेट किए थे, उसमें मैंने बताया था करोड़ों की कहानी। तो करोड़ों की कहानी बिल्कुल चल रही है और वो उसकी कुछ मामलात हैं, उसकी कुछ तरीक़ेकार हैं, उस हिसाब से लोगों ने भरना शुरू कर दिया है। मगर ये मैं हमेशा अपनी हर वीडियो में बोलता हूँ भाई कि होश के नाखून लें और समझ के मार्केट को चलें। और ये मेरी पिछली वीडियो उठा के देख लें, जो इस तरह से मैं बात करता हूँ बैठ कर आप लोगों से, तो मैं उसमें ज़रूर ये बात बोलता हूँ कि आप लोग पहले मार्केट की चाल को समझें। ठीक है, अब मार्केट की चाल को कोई नहीं समझता और वो ऐसे ही निकल जाता मार्केट में। बस देखा फ़ोन जावा हवा में उड़ गया तो फ़ौरन पकड़ने पहुंच गए। जैसे वो फुटबॉल जा रही होती है ना, या क्रिमिश की बॉल जा रही होती है ऊपर, वो खड़े हुए ऐसे खड़े हुए होते हैं कि बस आ जाए हाथ में। अरे भाई वो ऊपर जा रही है अभी, ठीक है, जिस वक्त वो नीचे थी उस वक्त पकड़ा नहीं, अब वो ऊपर जा रही है। अब हर आदमी दौड़ लगा रहा है, यहाँ तक कि इतनी बड़ी बेवकूफ़ी हो रही है कि मैं एक साहब से बात हो रही थी, यहाँ नहीं पंजाब में, कराची के नहीं है वो, उन्होंने कराची में बेचने के लिए कराची से माल खरीदा है। अब मैं मतलब क्या प्रूफ क्या दूँ, वो अच्छी बात नहीं है क्योंकि वो मेरी उनकी आपस की बात है। तो मैं सिर्फ ऐसे बता रहा हूँ आपको कि 200 पेयर उन्होंने खरीदा है, कराची से पंजाब मंगवाया है और पंजाब से वो कराची भेजेंगे। आप ये समझ, इस बात को समझ रहे हैं लॉजिक। पंजाब से बैठकर कराची से माल खरीदा है और पंजाब मंगाया है, फिर वहां से कराची वालों को बेच रहे हैं। तो अब ये देखें, आप 2000, 2500, 3000 का भी खरीदा और अगर 4000 का भी यहाँ बिक रहा है, 5500 का भी बिक रहा है, तो फिर वो समझ सकते हैं आप। और जैसा कि मैंने अपनी वीडियो में बोला था, वह फोन जावा जो है कि 15,000 तक जाता हुआ नजर नहीं आ रहा। ठीक है, तो थंबनेल पे जैसे आपने लिखा होगा, देखा होगा कि फोन जावा 15,000 तक जाएगा। तो भाई फोन जावा की ऐसी अभी नजर नहीं आता मार्केट वैल्यू कि वो 15,000, 20,000 को टच भी करे। 15,000 को भी टच नहीं करेगा फोन जावा, क्योंकि पहले तो वक्तों में था 20,000, 22,000 तक भी लोगों ने लिया। ठीक है, मगर ये है कि वो अब इस सूरत हाल में नहीं है। अच्छा, रही बात, जो असल टॉपिक ये है कि भाई अभी जाल वालों से ज्यादा पैसे कौन दे रहे हैं आपको? जाल वालों से ज्यादा पैसे आपको दे रहे हैं ओपन मार्केट में। जो लोग ओपन मार्केट में शाम तक खड़े होते हैं, आप जाके उनसे पूछें कि भाई यहाँ पर फोन जावा आपका या सिल्वर जावा या व्हाइट जावा आपका सेल हो रहा है या नहीं हो रहा, तो वो आपको बताएंगे। जाहिर सी बात है, वो पागल तो नहीं है वहां खड़े में। अब जाल वाला ले रहा है आपसे 1000-1200 रुपए डिमांड कर रहा है जोड़े की, और ओपन मार्केट में वही बिक रहा है 1500-2000 रुपए का। तो इसमें लॉजिक है। ओपन मार्केट में हमेशा जाल अपडेट करता हूँ और मैं फोर्स करता हूँ अपने व्यूवर्स को कि भाई आप जाल वालों को मत दो। ठीक है, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो फिर आप जाल वालों को दे दो, वरना आप जाल वालों को मत दो। ओपन मार्केट में सेल करो, या फिर कोई ऐसा बंदा ढूंढ लो कि भाई ये मैं जोड़ा दे रहा हूं आपको, इस जोड़े पे 200 रुपए पेयर या 100 रुपए पेयर मैं आपको दूंगा, आप यहीं होते हो, इसको बेचो और मुझे दे देना। ये कहानी कर लो। ये बहुत सारी चीजें चल रही होती हैं, तो उस हिसाब से आप जब करेंगे तो आपको पता चलेगा। अच्छा, रही बात, इसमें बहुत सारे लोग कोशिश करते हैं जाल वालों को ही माल दें। आप ये देखें, तौहीद मस्जिद के साथ ही लाइन से लोग बैठे हुए होते हैं, वो लोग भी परचेजिंग कर रहे होते हैं। अगर वो जैसे लेट सपोज जाल वाला 1000 रुपए का पेड़ ले रहा है, तो आप उसको जाके बोले भाई जाल वाला 1000 का ले रहा है, तो वो 150 रुपए 200 रुपए ऊपर बढ़ा के ले लेगा आपसे। ऐसे बहुत सारे लोग वहां पे मौजूद हैं। मगर क्या है, क्या वो हर आवाज लगा लगे तो बेच नहीं रहे, वो खरीद नहीं रहे, सॉरी, कि भाई हमें दे दो, हमें दे दो, हमें दे दो, ऐसी कोई कहानी नहीं है। तो वो जब देखते हैं हाँ भाई माल अच्छा है, तो वो खुद आके पूछ लेते हैं हाँ भाई बेच रहे हो। तो ये सारी चीजें हो रही होती हैं। अब लोग अभी फोन जावा के प्राइस कुछ महीने पे 3-4 महीने पहले 2,500 रुपए का बिक रहा था, फिर अचानक 3,500 का हुआ, फिर अचानक अब जो है तकरीबन 4,500, 5,000, 6,000 भी डिमांड हो रही है, 6,500 भी डिमांड हो रही है। तो अब 15,000 वाला ख्वाब जो है वो अभी बहुत सारे लोगों ने मजीद होल्ड कर लिया है। कुछ लोग ऐसे बेवकूफ़ी करते हैं, जब मार्केट ऊपर जा रही होती है ना और माल मौजूद होता है, तो उस वक्त निकाल के वो देते नहीं है। ठीक है, कि वो रेट ऊपर जा रहा है तो बेच देना ही, वो बोलते हैं रेट ऊपर जा रहा है, अभी और ऊपर जाएगा, जब वो आसमान पे पहुंच जाएगा तब बेचेंगे। तब तक जो है जावा नीचे आ चुकी होती है या दूसरा परिंदा नीचे आ चुका होता है। लव बर्ड में भी यही हुआ, फिंचेस में भी यही लोगों ने किया। जब रेट गिरा तो भर भर के फटकियां आई और माल सस्ते में बहुत चीप रेट में बेचा गया। जाल वालों को बेचा या ओपन मार्केट में बेचा, वो सारी चीजें अलग हैं। ठीक है, आपने इसको समझना है। मार्केट की चाल को जब तक आप नहीं समझोगे, आप हमेशा फायदा उठाओगे। क्योंकि बर्ड हॉबी देखो नुकसान नहीं है, बर्ड हॉबी में मैं लिख के देता हूँ, बर्ड हॉबी में नुकसान नहीं है, मगर
अगर आप मार्केट की चाल के हिसाब से नहीं चलते तो आप हमेशा लॉस से उठाओगे। आप 50 लाख लगाओ या 1 करोड़ रुपए लगाओ, ठीक है। लोग यहाँ पे 2-2 करोड़ 3-3 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करके बैठे हैं परिंदों के अंदर, और अगर इतवार बाजार में आप खड़े होकर देखें तो करोड़ों रुपए का माल परचेज होता है, ठीक है। तो ये आप जाके खड़े होके देखें, हम तो वहाँ मार्केट में मौजूद होते हैं तो हमें पता है मार्केट में कितने की खरीदारी हो रही है, कितने की नहीं हो रही है। अभी मैं आपको रेट बोलूँ, मैं आपको अभी व्हाइट जावा और सिल्वर जावा, ठीक है, अब डिफरेंस हो गया, वरना एक रेट चल रहा था ओपन मार्केट में। अभी तकरीबन समझ लें 3,000 रुपए सिल्वर जावा की डिमांड हो रही है, कुछ लोग 3.5 भी कर रहे हैं। 2,500 रुपए व्हाइट जावा की डिमांड हो रही है, जो अभी कुछ 1 महीने पहले 1,000 रुपए में मुंह से बोलकर व्यापारी बेच रहा था ओपन मार्केट में कि ले लो। अब क्या होगा, अभी ये मार्केट ऊपर जा रही है, अब हर आदमी आएगा और वो महंगे दामों 50 पेयर 40 पेयर खरीदेगा। मगर होगा क्या, जब ब्रीड आ जाएगी, उसमें हमेशा अपनी वीडियो में चीख रहा हूँ कि जब ब्रीड आ जाएगी तो वो ब्रीड के बाद क्या होगा, यही बड़े पेयर जो आप लेके अभी आ रहे हो महंगे महंगे, ये आप डीलों में लगा के बेच रहे होगे। क्यों यार, बच्चे ले लिए, अब क्या करूं, इसको निकाल लो, बच्चे रख लेंगे। तो ये सारी चीजें चल रही होती हैं, आप लोगों ने इससे आगाह रहना है। और साथ साथ मैं आपको बताऊं कि जाल वाले, हर जाल वाला जो है इनकी मोनोपोली होती है, सारे जो हैं वो जावा नहीं उठा रहे हैं। और अगर जाल वाला जावा ले भी रहा है तो अगर वो वहां नहीं ले रहा आपसे, तो वो क्या करेगा, वो अपने बंदों के जरिए वो मार्केट में, यार बेतहाशा जाल वालों के बंदे घूम रहे होते हैं जो आपसे जगह जगह जाके पूछते हैं, हाँ भाई कितने का दे रहे हो, कितने का दे रहे हो, कितने का दे रहे हो, वो पूछ रहे होते हैं। फिर वो क्या बोलते हैं, ब्लैकमेल करते हैं, यार जाल वाला इतने का ले रहा है, आप इतने की ज्यादा का क्यों बेच रहे हो। जब वो ब्लैकमेल करेगा आपको तो जाहिर सी बात है आप बोलोगे अरे यार अब क्या करूं, आप उसको जाल से 150 ऊपर में दे देते हो। फिर वही बर्ड वापस ओपन मार्केट में आता है और महंगे दाम सेल होता है। मैं इतने लोगों, मैं नाम क्या बोलूं अभी लोगों के, लोग वहीं खड़े खड़े लोगों से जो ओपन मार्केट में खड़े हुए बेच रहे हैं परिंदे, उनसे वहीं खरीदारी करते हैं। ये नहीं कि 150 रुपए की, हजारों रुपए की, और वहीं खड़े होकर उसी दिन बेच के घर भी चले जाते हैं। तो मैं तो हमेशा बोलता हूँ अपने व्यूवर्स को, अपने दोस्तों को, भाई ओपन मार्केट में खड़े हों और अच्छे रेट पे बेचें। यार आप कचरा रेट क्यों करते हो, जब रेट जाल वाला कचरा कर रहा है उसको करने दो, वो बल्क क्वांटिटी में माल खरीद रहा है, ठीक है। जाल वाले से आपको आसानी ये है, आपके पास 100 जोड़ा हो, 50 जोड़ा हो, 200 जोड़ा हो, उसको चाहे अगर नीड है, वैसे वो ले रहा होता है, वो मना किसी चीज में नहीं करता, रेट कम करके लेता है। मगर वो उसके हिसाब से परिंदा जो है कंडीशन वाइज अच्छा हो, क्वालिटी वाइज सही हो, तो वो लेता है, चाहे वो 100 पेयर हो आपके पास या 50 पेयर हो। मगर वो आसानी आपको ये कर रहा है, मगर रेट कम दे रहा है वो आपको। ओपन मार्केट में बेचोगे तो अच्छे पैसों में बिकेगा। अच्छा अभी मैं आपको ये हाल अपना देखे, मेरा ये देख रहे हैं, मैं पंखे के नीचे खड़ा हूं और मैं ऊपर, इसीलिए मैं शेड में नहीं गया हूं, वहां मैंने एग्जॉस्ट फैन लगाया हुआ है, ठीक है। अब मैंने कहा क्योंकि अगर मैं भी जाके खड़ा हो जाऊंगा, ऐसा ना हो, हफ्स का माहौल है और मामला ऐसे हैं कि बारिश अब हो जाए कि कब हो जाए पता नहीं। मगर मैं पहली चीज अपने शेड में पंखा लाजमी लगाएं, इन और आउट लाजमी करें, ताकि उसमें जो है वेंटिलेशन प्रॉपर हो सके, बर्ड आपके नुकसान में ना जाए, ठीक है। अंडे अगर ये में आपके बर्ड ने, अंडे खराब हो जाएंगे। अंडों के साथ अगर बच्चे निकल रहे हैं अंडों से तो वो एक्सपायर होने का खतरा हब्स की वजह से। तो आपने वेंटिलेशन प्रॉपर करनी है अपने केज के अंदर, लाजमी ये कर लें। और बारिशों की जो एहतियाती तदाबीर होती हैं उसका बंदोबस्त भी करके रखें, ठीक है। और पानी देखें गंदा ना होने दें, अगर पोर्ट्स में पानी गंदा है तो उसको फौरन साफ करें, दिन में 2 टाइम करें या 1 टाइम करें जरूर। कुछ लोग ये करते हैं पानी लगा के 3 दिन 4 दिन, ऐसी पोर्ट्स आ रही हैं, अब तो फीडर आई हैं कि वो बड़ी फीडर है, लगा के वो 1 हफ्ता भूल गए, उन्हें एक पेड़ कितना पिएगा पड़ा हुआ पानी। तो भाई ये ना करना, क्योंकि पानी में गंदगी की वजह से जरासीम पैदा होते हैं, आपका बर्ड बीमार होगा। तो आपने कोशिश करनी है कि पानी जो है साफ लगाना है। अभी जिस हिसाब से मौसम चल रहा है उस हिसाब से, कि अभी पंखे के नीचे खड़ा होने के बावजूद मेरे पसीने ऐसे छूट रहे हैं, तो आप अंदाजा लगा लें कि भाई फिर अगर परिंदों को आप ये हाल करेंगे तो क्या होगा। तो कोशिश करें अपने बर्ड को हेल्दी और सिक्योर रखें, सेफ रखें और अपना भी ख्याल रखें। और जिस हिसाब से मैंने आपको बताया मार्केट की सूरत हाल, तो भाई अपना दिमाग लगाएं और उस हिसाब से चलें, किसी की बातों में मत आइएगा कि ये लगा लो वो लगा लो। और जैसे कि आपने देखा है महबूब भाई बैठे होते हैं, शेरोज भाई बैठे होते हैं, और भी जोसुम मंगी भाई बैठे होते हैं, मतलब किस किस के नाम में लूँ, तो सारे मेरे दोस्त हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छी सलाम दुआ है मेरी। और वो लोग क्या करते हैं, वो लोग परचेजिंग भी कर रहे होते हैं। अगर जाल पे जो रेट है इंशाअल्लाह ताला जब आप उनसे रब्ता करेंगे तो अच्छे रेट ही आपको मिलेंगे, ये भी एक चीज़ है। अगर अच्छे रेट ना मिले तो मत दें उनको, मगर ये कि वो हमेशा मौजूद होते हैं मार्केट में, तो अच्छी चीज़ ये है कि अगर उनसे आप रब्ता करके देख लें
ठीक है, तो ये थी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। अपना प्यार से कमेंट लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर वीडियो को ज्यादा से ज्यादा कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक दें इजाजत, अल्लाह हाफिज।